सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाएं लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में। मेरा नाम है भूमिका और अभी आप देख रहे हैं आयुर्वेदिक ज्ञान। दोस्तों, आज हम जानेंगे हिचकी के लिए 3 घरेलू उपाय। तो आइए जानते हैं। पहला उपाय, गुड़ और सौंठ को पानी में मिलाकर उसकी कुछ बूंदें नाक में डालते रहने से एवं हरड़ के 1 से 3 ग्राम चूर्ण को फाँकने से अथवा सौंठ और गुड़ की गोली का सेवन करने से लाभ होता है। इसके अलावा बिना तकिए के सीधा लेटकर नाभि से 3 उंगली ऊपर अपने अंगूठे से 10 सेकंड तक दबाने से हिचकी में राहत होती है। दूसरा उपाय, शहद में मोर के पंख का भस्म मिलाकर चाटने से हिचकी बंद होती है। तीसरा उपाय, हिचकी बंद ना हो रही हो तो पुदीने के पत्ते या नींबू का रस का सेवन करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल हेल्थ जागरण को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। धन्यवाद।